अस्सलाम वालेकुम जी। आज के लेक्चर में हम बात कर रहे हैं न्यूटन सेकंड लॉ की बात कर रहे हैं, ठीक है। ये इस लॉ के अंदर जो है नेट फोर्स और मोमेंटम का रिलेशनशिप है और नेट फोर्स और एक्सेलरेशन का रिलेशनशिप है। सो इसकी स्टेटमेंट की बात करें तो हम सबसे पहले इसकी स्टेटमेंट पे आते हैं कि नेट फोर्स ऑन ऑब्जेक्ट ये इसकी डेफिनेशन है। नेट फोर्स ऑन एन ऑब्जेक्ट इज इक्वल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम ऑफ एन ऑब्जेक्ट। सो अगर ऑब्जेक्ट पे नेट फोर्स होगी तो ऑब्जेक्ट का मोमेंटम चेंज होगा एंड रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम विल बी इक्वल टू नेट फोर्स। सो लेट्स सपोज एक ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर नेट फोर्स एफ लग रही है। सो इस नेट फोर्स की वजह से इसका मोमेंटम चेंज होगा। सो नेट फोर्स विल बी इक्वल टू, मैथमेटिकली अगर हम लिखें, चेंज ऑफ मोमेंटम ऑफ दिस ऑब्जेक्ट ओवर चेंज इन टाइम, दैट इज इक्वल टू द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम ऑफ दिस ऑब्जेक्ट। ओके, सो प्लीज रिमेंबर दिस, ओवर हेयर दिस इज नेट फोर्स, एफ इज नेट फोर्स एंड डेल्टा पी इज चेंज इन मोमेंटम and delta t is change in time during which that momentum has been changed. So if there will be no net force, then there will be no change in momentum and so rate of change of momentum will be zero. So if f net is zero, then change in momentum will be zero. Rate of change of momentum will be zero. In other words, change in momentum will be zero. So who will cause the change in momentum? Change in momentum will be caused by net force. And if there is no net force, then there will be no change in momentum. Okay, ji. So this is the definition of net force. This is the definition of force. So force is responsible for changing the momentum. And this mathematical relationship relates how the force is related to the momentum. Okay, and also second thing is very important that the change in momentum will be in the direction of net force, because force is a vector quantity, change in momentum or momentum is a vector quantity. So change in momentum delta p and f have same direction. This is very important. So let's do one example. If an object is moving with speed 5 meters per second over here and it collides with the surface and comes back with speed of 2 meters per second, and the mass of this object is, let's say, 1 kg for simplicity, and the collision time with this wall is, the time of interaction is 0.1 second. This is the time during which this momentum has been changed. So what is the net force on the ball? Find net force on the ball. So for this purpose, we will use this Newton's second law. F is equal to delta P over delta T. So first of all, we will find change in momentum. So momentum being vector quantity, this momentum is different than this momentum.
because of the difference in direction and difference in magnitude. So let's say this velocity is positive 5 meter per second and this velocity is negative 2 meter per second. So change in momentum will be delta P is final momentum, that is minus 2 into 1 minus initial momentum, that is 5 into 1. So delta P is minus 7 kg meter per second. This is unit kg meter per second. And the net force is change in momentum over time taken, time during which the momentum has been changed. So this 0.1 second is the interaction time during which the velocity of the object has been changed from 5 meter per second to 2 meter per second. So this will be 70 Newton. Sorry, this is minus 70 Newton. So this negative sign shows that the net force, according to our sign convention, is towards left direction. Net force is towards left direction. And the magnitude of this force is 70 Newton. Magnitude of this force is 70 Newton. So the force on the ball, when the ball interacts with the wall, then the wall applies force on the ball, and due to which the momentum of the ball changes and the force on the ball is in the left direction due to this wall. Dusri important baat isme ye hai ki agar F is equal to delta P over delta T mein, agar change in momentum same ho, F same ho, और डेल्टा टी को आप रिड्यूस कर दें तो क्या होगा, देन नेट फोर्स विल बिकम हायर, नेट फोर्स विल इंक्रीज, नेट फोर्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू चेंज इन टाइम इफ डेल्टा पी इज सेम। अब अगर इसको ग्राफिकली देखें तो यहां पे अगर आपके पास P टाइम ग्राफ दिया हुआ है, दिस इज हाउ मोमेंटम ऑफ द ऑब्जेक्ट चेंजेस विद टाइम टी, देन ग्रेडियंट ऑफ दिस ग्राफ विल बी इक्वल टू, ग्रेडियंट इज डेल्टा पी ओवर डेल्टा टी, राइज ओवर रन, सो द ग्रेडियंट ऑफ दिस ग्राफ विल बी इक्वल टू नेट फोर्स। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, यही आपको पेपर में दिया होता है कि आपको मोमेंटम टाइम ग्राफ दिया होता है और वो कहता है इसका फोर्स टाइम ग्राफ बता दें, नेट फोर्स बता दें किसी भी जगह पे। सो इसलिए अगर हम देखें तो ग्रेडियंट थ्रू आउट कांस्टेंट है, इसका मतलब नेट फोर्स कांस्टेंट है, और अगर हमें नेट फोर्स का ग्राफ बनाना पड़ जाए टाइम के साथ साथ तो हम ये बनाएंगे, नेट फोर्स इज कॉन्स्टेंट अप टू दिस पॉइंट। लेट्स सपोज आपके पास पी टाइम ग्राफ कुछ इस तरह का है, इससे क्या साबित हो रहा है कि ग्रेडियंट चेंज हो रहा है, ग्रेडियंट ऑफ टेंजेंट जो है हर पॉइंट पे डिफरेंट है, इसलिए नेट फोर्स जो है वो चेंज हो रही है। सो नेट फोर्स ऑन द ऑब्जेक्ट इज चेंजिंग। अगर हमें कहा जाए कि जी ये एक पॉइंट ए है और ये पॉइंट लेट्स सपोज यहाँ पे बी है, और वो कहता है जी किस पॉइंट पे नेट फोर्स ज़्यादा है, तो पॉइंट ए पे ग्रेडियंट ज़्यादा है, इसलिए नेट फोर्स इज ग्रेटर एट पॉइंट ए देन एट पॉइंट बी। सो इसलिए अगर आपको मोमेंटम टाइम ग्राफ दिया गया होगा तो उसका ग्रेडियंट किसी भी पॉइंट पे जो है आपको उस पॉइंट पे उस टाइम पे फोर्स लगाएगा। मतलब इस टाइम पे जो सब्जेक्ट पे नेट फोर्स लग रही है वो कम है एज कंपेयर टू द फोर्स एक्टिंग एट दिस टाइम। इस पॉइंट का जो ग्रेडियंट है इस पॉइंट पे वो ज्यादा है एज कंपेयर टू दिस पॉइंट।
ये जो है इस तरह के क्वेश्चन पास पेपर में पूछे जाते हैं। दूसरी इसमें अहम बात यह है कि अगर आपके पास मोमेंटम टाइम ग्राफ दिया गया होगा, सॉरी फोर्स टाइम ग्राफ दिया गया होगा, अगर इधर फोर्स इधर टाइम, तो इस सूरत में क्या होगा? इस सूरत में आप जानते हो कि F इज इक्वल टू डेल्टा पी ओवर डेल्टा टी। सो फोर्स इनटू डेल्टा टी विल बी इक्वल टू द एरिया ऑफ दिस ग्राफ। सो एरिया अंडर F टाइम ग्राफ विल बी इक्वल टू चेंज इन मोमेंटम। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। एरिया अंडर F नेट फोर्स टाइम ग्राफ इज इक्वल टू चेंज इन मोमेंटम। मतलब ऑब्जेक्ट का मोमेंटम पहले क्या था, इस टाइम तक ये फोर्स लगी है, इसके बाद जो चेंज इन मोमेंटम आएगा वो इसके इक्वल आएगा। तो यहां से एक और यूनिट भी बनती है कि फोर्स की यूनिट न्यूटन और टाइम की यूनिट सेकंड। सो इसलिए चेंज इन मोमेंटम की यूनिट न्यूटन सेकंड या मोमेंटम की यूनिट भी न्यूटन सेकंड है। ये सेकंड बात को अगर मैं एग्जांपल के साथ क्लियर करूं, एक ऑब्जेक्ट जो है जो रेस्ट पे था जिसका मास लेट्स सपोज 1 kg है, और उस ऑब्जेक्ट पे ये फोर्स अप्लाई हुई। इनिशियली वो रेस्ट पे था और ये फोर्स अप्लाई हुई जो टाइम के साथ साथ ऐसे चेंज हो रही है। अगर कहा जाए इस ऑब्जेक्ट का मोमेंटम ऑफ एट 2 सेकंड क्या होगा, क्वेश्चन इज मोमेंटम ऑफ दिस ऑब्जेक्ट एट 2 सेकंड। तो हम कैसे निकालेंगे? हमें पता है कि एरिया अंडर दिस ग्राफ विल गिव अस द चेंज इन मोमेंटम। सो अप टू 0.2 सेकंड चेंज इन मोमेंटम हम कैसे निकालेंगे? एरिया अंडर दिस ट्राइंगल। सो एरिया 2 सेकंड तक जो होगा 1/2 बेस इंटू हाइट। सो इसका एरिया जो आया है वो 10 न्यूटन सेकंड आया। सो चेंज इन मोमेंटम ऑब्जेक्ट का जो है वो फर्स्ट 2 सेकंड में चेंज इन मोमेंटम जो आया है वो 10 न्यूटन सेकंड आया है। तो इनिशियल मोमेंटम ऑब्जेक्ट का 0 था, इसका मतलब है मोमेंटम ऑफ ऑब्जेक्ट एट 2 सेकंड विल बी इक्वल टू फाइनल मोमेंटम जो हमने निकालना है माइनस इनिशियल मोमेंटम जो कि 0 था और हमें चेंज इन मोमेंटम दिया गया है 10 न्यूटन सेकंड। अगर इनिशियल मोमेंटम 0 था और चेंज मोमेंटम 10 न्यूटन सेकंड हुआ है तो बाद में मोमेंटम भी 10 न्यूटन सेकंड होगा। अगर वो कहते हैं ऑब्जेक्ट की स्पीड निकालें एट 2 सेकंड, तो हम मैथ से हमें पता है कि चेंज मोमेंटम हमें पता चल गया है, तो सो वेलोसिटी एट 2 सेकंड जो है वो मोमेंटम हमें पता है एम वी होता है एंड वी नो मोमेंटम दैट इज 10 न्यूटन सेकंड और मैथ 1 kg है, तो वेलोसिटी विल बी इक्वल टू 10 m/s। अगर हमें कहा जाए जी उसका मोमेंटम बताएं 3 सेकंड पे, तो हम फिर ये सारा एरिया देखेंगे एट 3 सेकंड व्हाट इज इट्स मोमेंटम पी एट 3 सेकंड अगर हमने निकालना, तो हम ये पूरा एरिया लिखेंगे। सो एरिया विल बी इक्वल टू ये ट्रायंगल प्लस ये रेक्टेंगल। तो इसलिए अगर आप इसका इस पार्ट का एरिया देखें तो ये विड्थ 1 सेकंड और यहाँ पे ये सो 10 आया, 10 + 10, सो एरिया इज इक्वल टू 20 न्यूटन सेकंड। सो चेंज इन मोमेंटम अप टू 3 सेकंड इज 20 न्यूटन सेकंड। सो वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट या मोमेंटम ऑफ द ऑब्जेक्ट एट 2 सेकंड फिर क्या होगा 20 न्यूटन सेकंड होगा या kg/s। सो स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट के लिए इस मोमेंटम को मास से डिवाइड कर लें विच इज इक्वल टू 1 kg 20 m/s। अब चूंकि देखें फोर्स ऑब्जेक्ट पे चेंज हो रही है टाइम के साथ साथ, तो इसका मतलब ये होगा
कि अगर आपने किसी भी पॉइंट पे मोमेंटम निकालना होगा तो उस पॉइंट से पहले जितना एरिया आ रहा है, उस टाइम से पहले जितना एरिया आ रहा है, वो एरिया चेंज इन मोमेंटम के इक्वल होगा। अगर इनिशियली ऑब्जेक्ट रेस्ट पे ना होता, कोई वेलोसिटी होती, फिर हम कैसे करते कि वो इनिशियल मोमेंटम और यहाँ से एरिया से चेंज इन मोमेंटम आ जाता। चेंज इन मोमेंटम का मतलब होता है फाइनल मोमेंटम माइनस इनिशियल मोमेंटम। तो इनिशियल मोमेंटम हमें पता था, फाइनल मोमेंटम हमें निकालना हो और चेंज इन मोमेंटम एरिया से आ जाएगा, तो इसलिए हम किसी भी पॉइंट पे मोमेंटम निकाल सकते हैं जब हमें इनिशियल मोमेंटम दिया गया हो। अब दूसरी बात कि अगर ऑब्जेक्ट का मास कांस्टेंट है और लेट्स सपोज ऑब्जेक्ट का इनिशियल वेलोसिटी यू है, लेट्स सपोज ऑब्जेक्ट की इनिशियल वेलोसिटी यू है और टाइम टी के बाद उसकी वेलोसिटी वी हो जाती है। हम देखना चाह रहे हैं कि इस पे फोर्स, नेट फोर्स कितनी लगी। नेट फोर्स का रिलेशनशिप विद मोमेंटम हमने पहले देखा हुआ है, तो इसे हम अगर इसी को देखें, चेंज इन मोमेंटम, फाइनल मोमेंटम, दोनों मोमेंटम एक ही डायरेक्शन में है, इसे अगर हम दोनों को पॉजिटिव कहें तो फाइनल मोमेंटम एम वी माइनस इनिशियल मोमेंटम एम यू बोथ आर पॉजिटिव ओवर टी, दैट विल बी इक्वल टू नेट फोर्स। सो इस तरीके का से हम ये देख सकते हैं कि अगर मैस को कॉमन ले लूं तो आई विल गेट वी माइनस यू ओवर टी, और हम बाय डेफिनेशन ऑफ एक्सेलरेशन जानते हैं कि एक्सेलरेशन इज ऑलवेज इक्वल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी ओवर टाइम टेकन। सो इस फार्मूले को हम इस तरह नए फॉर्म में लिख सकते हैं, एफ इज इक्वल टू एम टाइम ए, वेयर ए इज एक्सेलरेशन, एम इज मास, एफ इज नेट फोर्स। सो इससे हम ये कह सकते हैं दिस इज अ स्पेशल केस ऑफ न्यूटन सेकंड लॉ, कि जब अगर किसी ऑब्जेक्ट पे नेट फोर्स होगी तो उस ऑब्जेक्ट में एक्सेलरेशन पैदा होगा। इफ देयर इज अ नेट फोर्स देयर विल बी एक्सेलरेशन, और वो एक्सेलरेशन जो है अगर हम इसको रीअरेंज कर दें तो ऐसे लिख सकते हैं एफ बाय एम। तो एक्सेलरेशन जो है वो नेट फोर्स को अगर आप इंक्रीज करोगे तो एक्सेलरेशन विल इंक्रीज। सो एक्सेलरेशन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नेट फोर्स। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि एक्सेलरेशन एंड नेट फोर्स आर इन द सेम डायरेक्शन, क्योंकि ये भी वेक्टर क्वांटिटी है, ये भी वेक्टर क्वांटिटी है, मैं स्केलर है और पॉजिटिव साइन यहाँ पे है, इसलिए दो एक्सेलरेशन और एफ इन द सेम डायरेक्शन। दूसरी अहम बात कि अगर ऑब्जेक्ट्स पे, दो डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स में नेट फोर्स सेम रखते हो तो एक्सेलरेशन विल बी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मास। मतलब ये एक मास एम है, इस पे फोर्स एफ लगाते हो और दूसरा मास टू एम है, उस पे सेम फोर्स नेट फोर्स लगाते हैं, तो ये जो सेकंड वाला केस है इसमें एक्सेलरेशन कम होगा क्योंकि सेम नेट फोर्स अप्लाई हो रही है ऑन द लार्जर मास। तो यहाँ पे एक्सेलरेशन अगर ए वन है, यहाँ पे एक्सेलरेशन ए टू है, तो ए टू विल बी स्मॉलर देन ए वन बिकॉज ऑफ दिस रिलेशनशिप जो यहाँ से दिखा रहा है। अगर आप नेट फोर्स को डबल करोगे एक्सेलरेशन भी डबल हो जाएगा मास को सेम रख के, अगर नेट फोर्स को थ्री टाइम करोगे एक्सेलरेशन थ्री टाइम हो जाएगा, अगर फोर्स को सेम रखे मास को डबल करोगे तो एक्सेलरेशन हाफ हो जाएगा। सो दिस इज स्पेशल केस ऑफ न्यूटन सेकंड लॉ, कि जब आपका मास कांस्टेंट होगा तो न्यूटन सेकंड लॉ जो है इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, देन नेट फोर्स विल बी इक्वल टू मास टाइम एक्सेलरेशन। सो एक्सेलरेशन विल बी प्रोड्यूस्ड इफ देयर इज अ नेट फोर्स एंड दैट एक्सेलरेशन विल बी रिलेटेड टू द नेट फोर्स बाय दिस इक्वेशन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट इक्वेशन। सो एफ इज इक्वल टू एम ए, ये बता रही है कि एक्सेलरेशन को कौन कॉज करेगा, नेट फोर्स। अगर नेट फोर्स जीरो हो जाएगी तो एक्सेलरेशन विल बिकम जीरो। सो ऑब्जेक्ट या तो रेस्ट पे होगा, दो पॉसिबिलिटीज है इसकी, या रेस्ट पे होगा या कॉन्स्टेंट वेलोसिटी से जा रहा होगा। तो इसीलिए ये जो है ये आपका न्यूटन का फर्स्ट लॉ बन जाएगा कि अगर नेट फोर्स जीरो होती है तो ऑब्जेक्ट या तो रेस्ट पे रहता है या कांस्टेंट वेलोसिटी पे से जाता है। सो न्यूटन फर्स्ट लॉ इसका स्पेशल केस है इस न्यूटन सेकंड लॉ का, एफ इज इक्वल टू एम ए।
और ये याद रखना, ये तब एप्लीकेबल है जब मैथ आपका कॉन्स्टेंट हो ड्यूरिंग टाइम टी। अगर मैथ ऑब्जेक्ट का कॉन्स्टेंट नहीं रहा इस दौरान, मैथ भी चेंज हो गया, तो फिर वी कॉन्ट अप्लाई एफ इज इक्वल टू एम, फिर हमें क्या करना होगा, फाइनल मोमेंटम माइनस इनिशियल मोमेंटम ओवर टाइम टी। अब अगर इसके लिहाज से मैं एक सिचुएशन बताऊं कि लेट्स सपोज आपके पास एक ऑब्जेक्ट है और इस पे ये फॉरवर्ड फोर्स जो है दैट इज एफ एंड बैकवर्ड फोर्स कोई भी लग रही है 10 न्यूटन एंड द मास ऑफ ऑब्जेक्ट इज 2 kg। ये बताया गया हो कि ये इसमें एक्सेलरेशन जो है वो 3 m/s² है, दिस इज एक्सेलरेशन। सो ये फोर्स एफ निकालनी है तो कैसे निकालेंगे अकॉर्डिंग टू दिस फार्मूला। अब यहाँ पे ये याद रखना ये नेट फोर्स है। तो अब नेट फोर्स हमें पता है कि एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में है, इसका मतलब नेट फोर्स भी इस डायरेक्शन में है, इसका मतलब ये है कि ये फोर्स इससे ज़्यादा है। सो नेट फोर्स क्या होगी, एफ माइनस 10 न्यूटन। आपने पहले से जानते हैं वेक्टर्स में आपने पढ़ा है कि फोर्सेस का नेट फोर्स कैसे हम कैलकुलेट करते हैं। सो दिस इज एफ माइनस 10 इज इक्वल टू मास टाइम एक्सेलरेशन। और अगर एफ माइनस 10 इज वैल्यू डाल दें 2 × 3 सो एफ विल बी इक्वल टू, इसको उठा कर ले जाए 16 न्यूटन। सो ये फोर्स जो है ये 16 न्यूटन होगी, पीछे फोर्स है 10 न्यूटन, नेट फोर्स हो जाएगी 6 न्यूटन। सो अगर एक्सेलरेशन 3 है मास 2 है तो इसका मतलब ये है कि अकॉर्डिंग टू दिस फार्मूला एफ नेट इज इक्वल टू मास टाइम एक्सेलरेशन। सो एफ नेट शुड बी इक्वल टू 3 × 2 दैट इज 6 न्यूटन। तो वही सिचुएशन आप देख सकते हैं कि नेट फोर्स जो है आपके पास 6 न्यूटन आ रही है। अब अगर मैं सिचुएशन इस तरह की करता हूँ कि अगर अब अगर हमें बताया जाए कि इस ऑब्जेक्ट पे एक्सेलरेशन कितना होगा, इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करेंगे, इसमें जो फोर्सेस हैं ये 20 न्यूटन फॉरवर्ड डायरेक्शन में एट एन एंगल ऑफ 60 डिग्री विद हॉरिजॉन्टल, और फ्रिक्शन फोर्स जो है वो 2 न्यूटन है इस डायरेक्शन में, मास ऑफ ऑब्जेक्ट 2 kg है। अब सबसे पहले इस पे नेट फोर्स निकालनी है, नेट फोर्स से फिर एक्सेलरेशन हम निकालेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हम 20 न्यूटन को रिजॉल्व करेंगे इस रेफरेंस एक्सिस में, और ये आपको पता है ये 20 cos 60 हो जाएगा और ये कंपोनेंट जो है ये 20 sin 60। सो ये 10 न्यूटन बनता है, 20 cos 60 इज इक्वल टू 10 न्यूटन आप कैलकुलेटर से कर लें। सो वेट ऑफ ऑब्जेक्ट जो है अगर जी को फॉर सिंपलिसिटी में 10 meter per second square ले लेता हूँ, वैसे एग्जाम में आपने लेना होता है 9.81। सो फॉर सिंपलिसिटी यहाँ पे अगर मैं 10 ले लूँ तो वेट ऑफ द ऑब्जेक्ट विल बी इक्वल टू 20 न्यूटन। और एक यहाँ पे दूसरी फोर्स एक्ट कर रही होगी दैट इज इक्वल टू द नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स। अब देखें ऑब्जेक्ट जो है वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक्सेलरेट कर रहा है, सो अप्स एंड डाउन फोर्सेज जो है वो बैलेंस हो जाएंगी, और फॉरवर्ड डायरेक्शन में जो आपके पास फोर्स बनती है 10 न्यूटन है, बैकवर्ड डायरेक्शन में 2 न्यूटन है, सो एफ नेट जो है वो बनती है 10 - 2 8 न्यूटन। 8 न्यूटन जो है वो नेट फोर्स बनती है। सो नेट फोर्स विल बी इक्वल टू मास टाइम एक्सेलरेशन। सो नेट फोर्स 8 न्यूटन इज इक्वल टू मास 2 एक्सेलरेशन। सो एक्सेलरेशन इस ऑब्जेक्ट में होगा 4 m/s², ठीक है। और ये अपवर्ड फोर्स, टोटल अपवर्ड फोर्सेस का सम 20 sin 60 विल बी इक्वल टू डाउनवर्ड फोर्स विच इज इक्वल टू 20। तो इससे हम क्या निकाल सकते हैं, आर की वैल्यू निकाल लेंगे। सो अपवर्ड फोर्सेस इक्वल टू डाउनवर्ड फोर्सेस, और ऑब्जेक्ट पे हॉरिजॉन्टल फोर्सेस बैलेंस नहीं हो रही, इसका मतलब ये है कि नेट फोर्स विल बी अलॉन्ग हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन और एक्सेलरेशन विल बी अलॉन्ग हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन। चूंकि नेट फोर्स इस सिम्त में है, आगे की तरफ है नेट फोर्स, सो एक्सेलरेशन भी जो है उसकी डायरेक्शन भी यही होगी। ये देखें यहाँ पे व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ फोर्स ऑन एन ऑब्जेक्ट, द मास ऑफ बॉडी मल्टीप्लाई बाय इट्स एक्सेलरेशन। ये जो है एफ इज इक्वल टू एम ए, ये मैंने आपको बताया था ये जनरल डेफिनेशन नहीं है,
ये स्पेशल केस है व्हेन मास कांस्टेंट हो. द पावर इनपुट टू द बॉडी डिवाइडेड बाय इट्स वेलोसिटी द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम. सो ये जो है डेफिनेशन ऑफ फोर्स बनती है डेल्टा पी ओवर डेल्टा टी. सो सी इसमें राइट ऑप्शन है. वर्क डन ऑन द बॉडी डिवाइडेड बाय इट्स डिस्प्लेसमेंट. ऑल्दो ये फोर्स का एक्सप्रेशन है लेकिन वर्क डन आपको पता है एफ इंटू डी. सो वर्क डन डिवाइडेड बाय डी विल बी इक्वल टू फोर्स. लेकिन ये डिफाइनिंग इक्वेशन नहीं है जिससे फोर्स डिफाइन होती है. ये देख लें ये मोमेंटम टाइम ग्राफ है. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ग्रेडियंट. मैंने आपको बता दिया है कि ग्रेडियंट मोमेंटम टाइम ग्राफ में ग्रेडियंट विल बी इक्वल टू डेल्टा पी ओवर डेल्टा टी एंड विच इज इक्वल टू द नेट फोर्स द रिजल्टेंट फोर्स ऑन द कार. दूसरी बात है कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट की स्पीड पहले ये है बाद में ये है और कूलियन जो है वो इतने टाइम तक लॉस्ट रहता है. दिस इज कूलियन टाइम. सो व्हाट इज द एवरेज फोर्स ऑन द बॉल ड्यू टू द कूलियन. तो इसको पहले मैंने आप बता चुका हूँ कि आप वेलोसिटी को साइन असाइन कर लें माइनस एट और प्लस ट्वेल्व. तो ये वाला फॉर्मूला लगा लेंगे एफ इज इक्वल टू डेल्टा पी ओवर डेल्टा टी. तो आपके पास आंसर आ जाएगा फाइनल क्योंकि मास 0.5 केजी है. तो इस तरह जो है आप फाइनल मोमेंटम निकाल लें विच इज इक्वल डेल्टा पी. निकालने का मतलब होगा फाइनल मोमेंटम माइनस 8 इंटू 0.5 माइनस इनिशियल मोमेंटम 12 इंटू 0.5. दिस इज चेंज इन मोमेंटम. सो दिस इज माइनस 4 माइनस 6. सो माइनस 10 चेंज इन मोमेंटम आ गया. सो नेट फोर्स विल बी इक्वल टू चेंज मोमेंटम ओवर टाइम 3.5. सो 100 न्यूटन आएगा. ये माइनस साइन बता रहा है कि नेट फोर्स इस डायरेक्शन में होगी और ये मैग्नीट्यूड इस फोर्स का होगा 100 न्यूटन. अब ये फोर्स कौन लगा रहा है. ये जो सरफेस लगा रही है ये बॉल पे ही नेट फोर्स लगा रही है. ये वाली बॉल लगा रही है. इस तरह बाकी सिचुएशंस भी यही है. और यहाँ पे ये क्वेश्चन भी उसी तरह है कि आपको मोमेंटम टाइम ग्राफ दिया गया है और उसने कहा जी नेट फोर्स निकालें ऑब्जेक्ट पे. ठीक है, रिजल्टेंट फोर्स निकालने के लिए यहाँ तक देखें इस टाइम तक मोमेंटम चेंज नहीं हो रहा, अभी फोर्स नहीं लगी, नेट फोर्स जीरो है. इस टाइम के बाद भी फोर्स मोमेंटम चेंज नहीं हो रहा, नेट फोर्स जीरो है. इस दौरान नेट फोर्स लगी है. इस ग्राफ का जो ग्रेडियंट होगा दैट विल गिव यू नेट फोर्स. और ग्रेडियंट निकालने के लिए आप क्या करेंगे, इसका राइज ओवर रन यहाँ से नोट कर लेंगे और फोर्स का पता चल जाएगा. ये भी देखें मोमेंटम टाइम ग्राफ है और वो कहता है कि एट विच पॉइंट डज द रिजल्टेंट फोर्स हैव द लार्जेस्ट वैल्यू. मैंने बताया मोमेंटम टाइम ग्राफ का ग्रेडियंट जो है वो रिजल्टेंट फोर्स होता है. तो आप देख लें कि यहाँ पे ग्रेडियंट ये है, यहाँ पे ग्रेडियंट ये है, बी पे ग्रेडियंट जो है वो सबसे ज़्यादा है. ठीक है, सो थैंक यू सो मच.